तो हेलो मेरे प्यारे बच्चों, ये देखो इतना ढेर सारा गाड़ी है अपने लोगों के पास। मेरे प्यारे बच्चों, चलो ये देखो इतना सारा खिलौना, इतना सारा गाड़ी। चलो हम लोग इस पे बैठ के कहीं घूमने चलते हैं। अरे रुको, घूमने नहीं, पहले इन सबको देखते हैं। ये पुल से पार कराते हैं, पुल से पार करा के देखते हैं कौन सी गाड़ी जाने वाली है, कौन सी नहीं जाने वाली है। चलो प्यारे बच्चों, ये देखो छोटा बेबी तो जीप पे बैठा हुआ है। डोरेमोन कहाँ बैठा हुआ है देखो ना, बहुत दुष्ट लग रहा है डोरेमोन। चलो प्यारे बच्चों, देखते हैं क्या होता है। एक एक को अभी हम पुल से चलाएंगे। देखते हैं पुल पे चला के क्या होता है। हेलीकॉप्टर भी है, छोटा जेसीबी भी है। ये क्या, गुड़िया तो पहले ही गिर गई, लगता है ये पुल पे नहीं जाने वाली है। तो चलो प्यारे बच्चों, एक एक को हम लोग पुल से चला कर देखते हैं कौन पुल पार कर पाता है, कौन गाड़ी पार नहीं कर पाता है। चलो प्यारे बच्चों, देखते हैं क्या होता है। ये देखो अपना पुल है, ये पुल पार करके ये टब में गिर जाएगा, लगता है पार नहीं कर पाएगा। चलो देखते हैं कौन पार कर लेता है, कौन नहीं पार कर लेता है। चलो प्यारे बच्चों, देखते हैं एक एक गाड़ी को चला के। ये देखो अपना मर्सिडीज जा रही है, वाह बहुत अच्छा लग रहा है। चलो चलो चलो, अभी जा रही है, पुल पार कर रही है। देखते हैं पुल पार करती है या नहीं करती है। चलो चलो देखते हैं क्या होता है। वाह, ये क्या, ये तो गिर गई। चलो अब कोई बात नहीं, दूसरा देखते हैं। अपने पुल पे दूसरी गाड़ी को चला के देखते हैं। ये देखो वाइट कलर की जीप कितनी अच्छी लग रही है, चल रही है। चलो देखते हैं, वाह बहुत ही प्यारी लग रही है। चलो चलो देखते हैं। चलो, ये क्या, पुल पे पहुंच गई, ये गिरने वाली है, गिर गई। चलो कोई बात नहीं, जाने दो। दूसरी देखते हैं, दूसरी कौन सी गाड़ी है। दूसरी गाड़ी को उठाते हैं। ये क्या, गुड़िया भी जा रही है पुल पार करने के लिए। चलो चलो देखते हैं गुड़िया पार कर लेती है पुल या नहीं कर लेती है। जा रही है गुड़िया भी, देखो जा रही है, जा रही है। देखो देखो क्या होता है। गुड़िया गुड़िया भी गिर गई। चलो कोई बात नहीं, जाने दो। अभी देखो छोटा जेसीबी जा रहा है इन लोगों को बचाने के लिए। चलो देखते हैं छोटा जेसीबी बचा पाता है कि नहीं बचा पाता है। चलो चलो देखते हैं जेसीबी को। ये क्या, जेसीबी भी गिर गया, कोई बात नहीं। चलो अब देखते हैं। ये देखो मारुति जा रही है अपनी येलो कलर की, कितनी अच्छी लग रही है। चलो बच्चों देखते हैं ये पार कर पाती है पुल या नहीं, देखते हैं क्या होता है। ओ, ये क्या, ये भी गिर गई, कोई बात नहीं। चलो दूसरी गाड़ी। अभी देखो कौन सा अपना हेलीकॉप्टर उड़ के जा रहा है, इसके पंखे भी नाच रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है। चलो देखते हैं प्यारे बच्चों क्या होता है। ये क्या, ये भी गिर गई, कोई बात नहीं। चलो जाने दो, दूसरी गाड़ी देखते हैं। वाह, ये क्या अपना कौन सी गाड़ी है। ये देखो जा रही है अपनी बस, अपनी बस जा रही है। चलो पुल पे जा रही है। चलो चलो भाई, चलो जल्दी जल्दी चलो। ये देखो जा रही है। ये क्या, ये भी गिर गई, कोई बात नहीं। चलो दूसरी गाड़ी देखते हैं। दूसरी गाड़ी क्या है भाई, देखते हैं। इतनी सारी गाड़ी है, रेड कलर की गाड़ी जा रही है मारुति। चलो ये गाड़ी देखते हैं, जा रही है मारुति, देखते हैं क्या होता है। चलो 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 भाई चलो, ये पुल पार कर पाती है कि नहीं कर पाती है। ये भी गिर गई, चलो जाने दो, कोई बात नहीं। दूसरी उठाते हैं। दूसरी कौन सी गाड़ी है, ये देखो टेम्पू, अपना टेम्पू जा रही है। चलो भाई चलो, टेम्पू से देखते हैं क्या होता है, टेम्पू पार कर पाती है कि नहीं। टेम्पू भी गिर गई, वो भी नहीं पार कर पाई, कोई बात नहीं। चलो दूसरी देखते हैं।
स्पाइडरमैन की बाइक, वाह बहुत अच्छी लग रही है। देखते हैं स्पाइडरमैन। ये देखो स्पाइडरमैन भी गिर गया, कोई बात नहीं, चलो दूसरी देखते हैं। फिर से हेलीकॉप्टर, वाह बहुत अच्छा लग रहा है। चलो फिर से हेलीकॉप्टर को देखते हैं क्या होता है। ये वो तो उड़ के नहीं, चल के जा रही है, उड़ नहीं पाती लगता है। ये लो, ये भी गिर गई। चलो देखते हैं अब कौन सी गाड़ी है अपने पास। देखते हैं, अभी तो बहुत सारी गाड़ी है, क्या बात है। ये बस देखो रेड कलर की, बहुत अच्छी लग रही है। अभी चलो बस देखते हैं पार कर पाती है पुल को कि नहीं कर पाती है। जा रही है जा रही है। ये क्या, ये भी गिर गई, कोई बात नहीं, जाने दो। चलो दूसरी गाड़ी देखते हैं, दूसरी गाड़ी कौन सी है। चलो बच्चों देखते हैं अब कौन सी गाड़ी बची है। ट्राली। और ये देखो छोटे हाथी जी जा रहे हैं, ये भी अपने बाजा को बजाते हुए। देखते हैं ये जा पाते हैं कि नहीं। ये क्या, ये भी गिर गए, कोई बात नहीं, जाने दो। चलो अभी दूसरी गाड़ी को देखते हैं, दूसरी गाड़ी कौन सी है। अभी ये क्या, ट्रॉली बची हुई है, आर्मी की जीप, जेसीबी भी बचा हुआ है। चलो देखते हैं कौन सी है भाई, कौन सी पार कर पाती है। जा रही है जेसीबी अपनी पुल पे अभी। चलो चलो जेसीबी जी, चलो चलो, जा रही हैं जा रही हैं। ये भी, ये क्या, ये भी गिर गई, कोई बात नहीं, चलो कोई बात नहीं। अभी और बहुत सारी गाड़ी है अपने पास, कौन सी गाड़ी। चलो भाई कौन सी गाड़ी जाने वाली है। चलो स्टार्ट हो रही है अभी गाड़ी। देखते हैं कौन सी स्टार्ट हो गई। ये क्या, जिप्सी, अपनी जिप्सी, वाह अमेजिंग है। जिप्सी स्टार्ट होके जा रही है। चलो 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 चलो, ये लो जिप्सी भी गिर गई। चलो अब कौन सी गाड़ी बची है। ये देखो डोरेमोन जी, डोरेमोन जी तो पहले ही गिर गए। ये देखो जा रही है आर्मी की गाड़ी, आर्मी की गाड़ी जा रही है बॉर्डर पे लड़ाई करने के लिए। ये देखो जा रही है। ये क्या, ये क्या, ये भी गिर गई। चलो कोई बात नहीं, अब देखते हैं क्या है भाई। अपनी ट्राली बची हुई है तो पार कर लेगी ट्राली। ट्राली देखते हैं पार कर पाती है कि नहीं। जा रही है ट्राली, देखते हैं क्या होता है। लो ट्राली भी गिर गई, कोई बात नहीं। अभी क्या बचा भाई अपने पास, छोटा बेबी जा रहा है सबको बचाने के लिए। देखते हैं छोटा बेबी बचा पाता है कि नहीं। ये क्या, छोटा बेबी भी चला गया, सब खिलौनों के साथ खेल रहा है। चलो प्यारे बच्चों, अब इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो। और भी ऐसे ढेर सारा खिलौना देखने के लिए, वीडियो नए नए देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो। अब छोटा बेबी इन सारे खिलौनों के साथ खेलेगा।